हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज मैं आपके लिए पेश करता हूं यामा नेचुरल साउंड स्टीरियो डबल कैसेट डेक, जिसका मॉडल नंबर है KXW392। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, ये यामा डबल कैसेट प्लेयर जो कि ऑटो रिवर्स होता है, दोनों मैकेनिज़्म इसकी ऑटो रिवर्स हैं, बहुत अच्छी कंडीशन में आता है। और मैं अपने चैनल पे इस मॉडल और इससे मिलते जुलते मॉडलों को कई बार आपके लिए पेश कर चुका हूँ। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस होती है इसकी। तो चलिए, मैं आज फिर लेकर इसको आया हूँ और दिखाता हूँ। और मिंट कंडीशन पे आप देख ही रहेंगे स्क्रीन पे, बहुत अच्छी कंडीशन में मेरे पास ही आया है। तो मैं चलाता हूँ, कुछ वर्किंग इसकी आपको बताता हूँ। यहाँ से पावर ऑन ऑफ करेंगे, यहाँ देख सकते हैं इसका डिस्प्ले। और ये डेक 1, उसके लिए ये प्ले, फॉरवर्ड, रिवाइंड, स्टॉप, सर्च एंड ये एजेक्ट। बाकी ऑटो रिवर्स आप डायरेक्शन यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये मीटर रीसेट के लिए है। बाकी डोल बाई एनआर वगैरह सब टैप पोजीशन के लिए यहाँ मिल जाएंगे आपको। ये रिले मोड है इसका। इसी तरीके से कैसेट 2 होती है, उसका भी ये प्ले, फॉरवर्ड, रिवर्स, स्टॉप और मल्टी सर्च, डायरेक्शन और रीसेट काउंटर। ये इसका एजेक्ट। आपको रिकॉर्डिंग करनी है तो नॉर्मल पोजीशन पे आप यहाँ से रिकॉर्डिंग ले सकते हैं और हाई पोजीशन पे आप यहाँ से। तो चलिए, मैं कुछ गाना प्ले करता हूँ। इस पर करेंगे पहले एजेक्ट, ये प्ले के लिए। ये ऑटो रिवर्स के लिए। यहाँ से देख सकते हैं हम, ये देख सकते हैं फॉरवर्ड इसका। स्टॉप करेंगे रिवाइंड, स्टॉप करेंगे प्ले। चलिए, डेक 2 दिखा देता हूँ। डेक बी, यहाँ देख सकते हैं प्ले। इसी तरीके से इसका यहाँ से आप फॉरवर्ड और रिमाइंड यहाँ से इसी तरीके से प्ले। बहुत अच्छी कंडीशन है और क्वालिटी बहुत अच्छी है आवाज़ की। और ये आप तो जानते ही हैं, ये ऑटो रिवर्स ये मैकेनिज़्म यामा की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और मैं कई बार डाल चुका हूँ इस टाइप के प्रोडक्ट, इस टाइप के मॉडल यामा के डबल कैसेट प्लेयर ऑटो रिवर्स, जिसमें टेप पोजीशन में क्रोम, मेटल वगैरह आप सभी यूज़ कर सकते हैं और रिकॉर्डिंग भी नॉर्मल एंड हाई स्पीड से कर सकते हैं। तो चलिए, अब मैं इसकी बैक साइड कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी बैक साइड, ये वोल्टेज सिलेक्टर है 220-240 वोल्ट से ऑपरेट। बाकी इसकी डिटेल यामा मॉडल नंबर RXW392 और मेड इन मलेशिया है। ये इसके सीरियल नंबर। आपको लाइन आउटपुट एम्पलीफायर की तरह यहाँ लगानी है और रिकॉर्डिंग के लिए लाइन इनपुट यहाँ पर लगानी है। बाकी तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, एकदम बहुत अच्छी कंडीशन में आया है मेरे पास ये कैसेट डेक। तो चलिए, इसके प्राइस अब आपको बताता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने, ये था यामा नेचुरल साउंड स्टीरियो डबल कैसेट डेक KX392W392। और ये किसी भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं इसको देता हूँ केवल 8000 ओनली। 8000 रुपये का ये आपको मिलता है। कंडीशन काफ़ी अच्छी है और हेड की पोजीशन भी देख सकते हैं, दोनों साइड में आप देख सकते हैं एकदम अच्छी कंडीशन में है दोनों मैकेनिज़्म है। तो ये जिस भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, वो आप हमसे मिल सकते हैं या संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।